जब कुछ भी नहीं था, न आकाश था, न पृथ्वी, न प्रकाश और न ही अंधकार, तब केवल शून्य था। और उसी शून्य में एक नाद गूंजा, डमरू की वह पहली गूंज जिसने समय को जन्म दिया। उसी क्षण काल ने आंखें खोलीं, और काल के सामने जो खड़ा था वह स्वयं महाकाल थे। महाकाल, जो आरंभ नहीं है, जो अंत नहीं है, जो जन्म से पहले थे और प्रलय के बाद भी रहेंगे। धरती कांप उठी, अग्नि भभक उठी, आकाश फटने लगा। भस्म और अग्नि के बीच से स्वयंभू शिवलिंग प्रकट हुआ। यह कोई मूर्ति नहीं थी, यह चेतना थी, यह ब्रह्मांड की आत्मा थी। जटाओं से गंगा प्रवाहित हुई, कंठ में कालकूट विष सुशोभित था, नेत्रों में प्रलय की ज्वाला जल रही थी, डमरू की थाप पर सृष्टि थरथरा रही थी। यही थे महाकाल, काल के भी स्वामी। जहां समय की गति रुक जाती है, जहां दिशा भी झुक जाती है, वहीं उज्जैनी बसी महाकाल की नगरी, जहां हर श्वास शिव है और हर मौन मंत्र है। यहां भस्म केवल राख नहीं है, यह सत्य है। यह स्मरण है कि जो जन्मा है वह मिटेगा, और जो अटल है वही महाकाल है। समय बीतता गया, और जैसे जैसे युग बदले, वैसे वैसे अधर्म ने सिर उठाया। अहंकार ने स्वयं को ईश्वर समझ लिया। राक्षसी शक्तियों ने धरती को रौंद डाला। नगर जलने लगे, मासूमों की चीखें आकाश चीरने लगीं। धर्म कराह उठा, और तब एक टूटा हुआ भक्त, जिसके पास न बल था, न शस्त्र, न कोई सहारा, उसने अपनी अंतिम आशा के साथ महाकाल को पुकारा। हे महाकाल, यदि तू भी मौन रहा तो यह संसार नष्ट हो जाएगा। उस पुकार ने कैलाश को हिला दिया। डमरू स्वयं बज उठा, आकाश में बिजली चमकी, और महाकाल ने नेत्र खोले। अधर्म की सीमा समाप्त हुई। महाकाल का रौद्र रूप प्रकट हुआ। जटाएं उन्मुक्त हुईं, सर्प फुफकार उठे, त्रिशूल चमक उठा। यह युद्ध नहीं था, यह न्याय था। महाकाल ने तांडव आरंभ किया। हर कदम पर धरती टूटने लगी, हर डमरूनाद पर आकाश कांपने लगा। ऊर्जा की तरंगों से काल स्वयं भयभीत हो उठा। राक्षसों की शक्ति धूल बन गई, अहंकार चूर चूर हो गया। एक ही प्रहार में अधर्म का अंत हो गया। जब तांडव थमा तो शांति उतर आई। वही महाकाल, जो प्रलय हैं, वही करुणा भी हैं। भस्म आरती की लौ जली, धुएं में भी भक्ति बहने लगी। मृत्यु भी वंदना बन गई। महाकाल ने भक्त को देखा। उसकी आंखों में भय नहीं था, केवल श्रद्धा थी। महाकाल ने वरदान दिया, जो मेरा हो गया उसे कोई काल स्पर्श